नमस्कार दोस्तों, होप आप अच्छे ही होंगे। आज के हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ न्यूज में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप 1 साल से 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनको उनकी खांसी के इलाज के लिए आपको इस वीडियो में बताया जा रहा है, तो कृपया आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो जो एल्काफ जूनियर ये सिरप है, इसकी क्या यूजेज है, पहले इसके विषय में आपको बता देना चाहते हैं हम। तो ये जो बच्चों को खांसी आती है और जो बलगम वाली खांसी आती है, सूखी खांसी आती है जिससे उनका कफ जाम हो जाता है और उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, और सर्दी वाली खांसी आती है जिससे उनको प्रॉब्लम होती है सांस लेने में भी, उनका नाक जाम हो जाता है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं जिससे उस बच्चे को बहुत ही जल्द रिलीफ मिल जाएगा और आप पहले से उस बच्चे को बेटर फील करते हुए देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब इसके कंपोजिशन के विषय में बात कर लेते हैं। तो ये कंपोजिशन आप देख सकते हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और हाइड्रोब्रोमाइड एंड ये आपका क्लोरोफेनामाइन, और ये मेल्टेड एंड फेनाइल फेराइन हाइड्रोक्लोराइड सिरप है। इसका ये कंपोजिशन है जो कि सूखी खांसी में और सर्दी वाली खांसी में और बलगम वाली खांसी में बहुत ही अच्छा इसका इफ़ेक्ट है। तो इसके क्या डोजेज होते हैं, आइए उसके विषय में भी बात कर लेते हैं। तो ये जो 1 साल का बच्चा है उसे आप इस रैपर में दिया गया है लाइनिंग जो 5 ml का होता है, वो 5 ml आपको सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना है। और ये भी सिरप का प्रयोग आपको भोजन के बाद या उसे कुछ पीने के बाद ही देना है, उसको खाली पेट इस सिरप का प्रयोग नहीं करवाना है। यदि आपका 2 साल 3 साल का बच्चा है तो भी आपको 5 ml देना है, और यदि 5 साल का बच्चा है तो वहाँ पे आप इसे 1 ml बढ़ा सकते हैं, 6 ml यूज कर सकते हैं। और इस सिरप का प्रयोग करते समय आप अवश्य अपने डॉक्टर से सलाह लें। तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं और ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, तो उसको विषय में आपको अवश्य जान लेना चाहिए। जैसे उनके फेस पे स्वेलिंग आ रहा है, या उनके भोजन में परिवर्तन हो रहा है और वो वोमिटिंग कर दे रहे हैं, तो ये साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं कि आपको जो कि सिरप का प्रयोग करना तुरंत बंद कर देना चाहिए और अपने किसी स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसके क्या कंपनी के द्वारा बनाई गई है आइए जान लेते हैं। तो ये एल्केम लेबोरेटरी लिमिटेड के द्वारा बनाया गया प्रोडक्ट है, जो कि एक जेनेरिक मेडिसिन है, और इसे आप आसानी से किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन ले सकते हैं। और ये MRP जो है इसका 83 है, जो कि बहुत ही सस्ते कीमत पे है आपके लिए। तो इस सिरप का प्रयोग करने से पहले कुछ बातों का अवश्य ध्यान देना चाहिए या सावधानी बरतनी चाहिए। जैसे कि यदि बच्चे को पहले से कोई रोग है और आप उस समय उसको कोई मल्टी मिनरल्स या कोई टैबलेट या कोई सिरप दे रहे हैं, तो वहाँ पे इस सिरप का प्रयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लें कि मैं अपने बच्चे को ये सिरप या ये टैबलेट पहले से दे रहा हूँ, तो क्या इस सिरप का प्रयोग कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो आप इस सिरप का प्रयोग करें। तो फ्रेंड्स, ये कफ फार्मूला सिरप है, आप देख सकते हैं 100 ml के बॉक्स में या रैपर में आ रहा है, और इससे छोटा 50 ml के रैपर में भी आता है। तो फ्रेंड्स, ये थी एल्काफ जूनियर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में सेंड करें। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।